हेलो स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है हमारा एस सी एफ एंड एल सी एम। आज हम एस सी एफ और एल सी एम भी नहीं निकालना सीखेंगे, बल्कि इनके एप्लीकेशंस भी देखेंगे कि ये रियल लाइफ में कहाँ कहाँ और किस किस तरीके से यूज हो सकते हैं। फर्स्ट हम देखेंगे एस सी एफ और एल सी एम कैसे निकालते हैं। हमारे पास दो नंबर है, एज्यूम कर लेते हैं। सपोज वी हैव गिवन 3510 and 1845। फर्स्ट वी नीड टू फाइंड द एच सी एफ ऑफ दिस टू नंबर। ठीक है, पहले हम इन दोनों का एच सी एफ फाइंड करते हैं। तो एच सी एफ फाइंड करने के लिए क्या करना होगा, हमें पहले इनके प्राइम फैक्टर्स फाइंड करने होंगे। 3510 के प्राइम फैक्टर्स निकालेंगे तो ये पहले किससे डिविजिबल है, एंड में बिकॉज जीरो है तो जीरो होने की वजह से ये इवन नंबर भी है और 5 से भी डिविजिबल है, तो आप किसी भी नंबर से डिवाइड कर सकते हो। अब बिकॉज यहाँ पे हमें प्राइम फैक्टर नहीं देखना है कि किससे डिवाइड किया किससे नहीं किया, हमें बस प्राइम फैक्टर्स चाहिए। तो हम किसी से भी स्टार्ट कर सकते हैं, बट द कंडीशन इज डैट कि वो प्राइम नंबर होना चाहिए। तो हम 5 से स्टार्ट कर लेते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि नंबर जल्दी जल्दी छोटा हो जाएगा, और नंबर जितना छोटा होगा हम इजीली उसके फैक्टर्स निकाल सकते हैं। तो 5 से डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा हमारा 702। अब लास्ट में इवन नंबर दिख रहा है तो सोचना नहीं है, हम 2 से ही कर लेते हैं। 2 से डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा हमारा 3, 5 एंड 1। अब लास्ट में 1 आ गया, तो ना तो 2 से डिवाइड होगा और ना ही 5 से डिवाइड होगा। तो चेक करते हैं डिविजिबिलिटी रूल के अकॉर्डिंग ये किससे डिविजिबल है। 3 से डिविजिबल है। हाँ, 3 + 5 8, 8 + 1 9 9। इट मीन्स कि 3 से डिविजिबल है। किसी भी नंबर का सम अगर 3 से डिविजिबल हो तो वो नंबर भी एग्जैक्टली 3 से डिविजिबल हो जाएगा। कितने टाइम्स में होगा, 1 1 एंड 7। ओके, नाउ अगेन इनका सम 3 से डिविजिबल है, तो इट मीन्स ये अगेन 3 से डिवाइड होगा। तो 3 से डिवाइड करेंगे तो ये क्या आएगा, 39। ये अगेन 3 से डिविजिबल है, कितने टाइम्स में, 13। और ये एंड हो गया हमारा। ठीक है, इससे ज़्यादा डिवाइड नहीं होगा। नाउ नेक्स्ट नंबर है हमारा 1845। ओके, नाउ वी फाइंड द प्राइम फैक्टर्स। एंड में 5 है हमें दिख रहा है, सो ऑब्वियसली हम इसको भी 5 से ही स्टार्ट करेंगे। 5 से स्टार्ट कर लेते हैं। सो डिवाइड करने पे आएगा हमारा 3, 6 एंड 9। अब दिख रहा है कि ये जितने भी नंबर है सारे 3 से डिविजिबल है, 3 से ही कर लेते हैं। सोचने का हम बाद में करेंगे, पहले जो दिख रहा है हम उसको फटाफट कर लेते हैं। ये 1 आ गया, 2 आ गया और ये 3 आ गया। इनका भी सम 6 आ रहा है ऑब्वियसली। अगेन ये भी 3 से डिविजिबल है, 3 से डिवाइड करेंगे, ये क्या आ गया, 4 और ये 1, 41। अब 41 किसी से डिविजिबल नहीं होता, ये प्राइम नंबर है अपने आप में। सो 41 डिवाइडेड बाय 41 इटसेल्फ। नाउ एच सी एफ इज व्हाट, एच सी एफ इज क्या होता है हमारा, एच सी एफ इज हाइएस्ट कॉमन फैक्टर। तो दोनों में देखो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, तो मैच कर लेते हैं। दोनों में जो सेम नंबर होगा वही हमारा कॉमन फैक्टर होगा। दोनों में सेम नंबर आ रहा है। एक तो पहले 5 आ रहा है, 5 लिख लेते हैं यहाँ, मल्टीप्लाई देन 2, 2 कॉमन नहीं है, 3 कॉमन आ रहा है। मल्टीप्लाई 3 इज हेयर एंड मल्टीप्लाई, और क्या कॉमन है, और 3, एक और 3 कॉमन है, एक और 3 ले लिया हमने, 3 हो गया। ना इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, 5 3 जा 15 और 15 3 जा 45। तो इसका एच सी एफ क्या आया हमारा, 45 आ गया। ओके, सो एच सी एफ इजिली फाइंड कर लिया। अब ना बिकॉज एलसीएम का कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी होता है। एलसीएम क्या होता है कि इन दोनों में से जो कॉमन है पहले उसको लिख लो, और बाकी जो बच गया उन सारे नंबर्स को लिख दो। चलो हम दो मेथड ट्राई करेंगे। फर्स्ट सिंपल वाला देख लेते हैं, एलसीएम। एलसीएम में क्या करना है, पहले तो जो कॉमन है हमने उसको लिख लिया, 5 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3। अब इसके अलावा कोई कॉमन नहीं है, तो अब बिकॉज इसके अलावा कोई कॉमन नहीं है तो इसमें जो जो नंबर बच गया उनको ले लो, 2 3 और 13। मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 13, और यहाँ से क्या बचा है, 41 मल्टीप्लाई 41। इन सारे नंबर्स को मल्टीप्लाई करो। मल्टीप्लाई करने पे हमारा रिजल्ट क्या आता है, 1439110। सो दिस इज द एलसीएम ऑफ दिस टू नंबर। एक और मेथड है हमारे पास। तो बेसिकली क्या होता है, रिलेशन बिटवीन एच सी एफ और एल सी एम होता है। रिलेशन इज व्हाट, एच सी एफ मल्टीप्लाई एल सी एम इज इक्वल्स टू प्रोडक्ट ऑफ दिस टू नंबर। तो जो नंबर, जिन दो नंबर का हमने एच सी एफ और एल सी एम निकाला है, उन दोनों का प्रोडक्ट इक्वल होता है एच सी एफ और एल सी एम के। सो एच सी एफ बिकॉज हम पहले फाइंड आउट कर चुके थे, दैट वाज 45 मल्टीप्लाई एल सी एम। और जो दो नंबर है हमारे, नंबर क्या है, फर्स्ट इज 3510 मल्टीप्लाई सेकेंड नंबर इज 1845।
ओके नाउ हमें क्या करना है, एलसीएम फाइंड करना है। सो एलसीएम फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, एलसीएम 45 को शिफ्ट करेंगे राइट साइड, 3510 मल्टीप्लाई 1845 डिवाइडेड बाय 45, इससे फटाफट आ जाएगा। इसमें नंबर सोचने की जरूरत नहीं है कि कौन क्या है, किसको लिखना है किसको नहीं लिखना है, हम डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट करेंगे एंड देन विल फाइंड दैट। सो नाउ ऊपर वाले नंबर को मल्टीप्लाई करके 45 से डिवाइड करो या 45 से डिवाइड करने के बाद उसको मल्टीप्लाई करो, दोनों एक ही चीज़ है, जो चाहे पहले कर सकते हो। तो यहाँ से भी जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो रिजल्ट हमारा सेम आएगा 143,910। ओके सो ये तो मेथड है कि एचसीएफ और एलसीएम कैसे फाइंड करना है। नाउ एप्लीकेशन देखते हैं, इसका एप्लीकेशन क्या होता है। एप्लीकेशन इज एप्लीकेशन है हमारे पास 3 बेल है। क्वेश्चन इज व्हाट, 3 बेल्स रिंग एट एन इंटरवल ऑफ 4, 7 and 14 minutes. All 3 bells ring at 7 am when the 3 bells ring together next. It means ये है कि स्टार्टिंग होती है तीनों बेल के रिंग होने की मॉर्निंग 6 AM से। पहला बेल जो रिपीट होता है, मतलब जो एक बार से दूसरी बार रिपीट होगा, वो कितने मिनट में होगा, 4 मिनट्स में। एंड नाउ देन जो सेकंड बेल है, सेकंड बेल कितने मिनट्स में रिपीट होता है, आफ्टर 7 मिनट। थर्ड बेल जो रिपीट होगा वो कितने मिनट में होगा, 14 मिनट्स में। हमसे ये पूछा गया है कि तीनों बेल एक टाइम पे कब रिपीट होंगे। इट मीन्स कि तीनों बेल एक साथ कब बजेंगे। सो ऐसे केस में हमें क्या देखना है, पहले ये ऑब्जर्व करना है कि जो नेक्स्ट बेल होगी इनमें से जो हाईएस्ट नंबर है उससे पहले होगी या बाद में होगी। अगर हाईएस्ट नंबर हमारा 14 है, ऑब्वियसली जब रिपीट होगा तो क्या होगा, 14 से ग्रेटर होगा। तो जब भी कोई ऐसा रिजल्ट तुम्हें लगे कि इन तीनों नंबर से या जितने भी नंबर है उससे ज़्यादा आ रहा है, तो ऐसे केस में हमें क्या फाइंड करना होता है, उनका एलसीएम। ओके, बिकॉज एलसीएम ऑलवेज क्या होता है, या तो जो ग्रेटेस्ट नंबर है वो होगा या फिर उससे ग्रेटर होगा। तो अब हमें पता है कि जो भी नंबर आएगा वो क्या आएगा, 14 से ग्रेटर ही आने वाला है। तो इस केस में हम क्या फाइंड करेंगे, उनका एलसीएम फाइंड करेंगे। तो एलसीएम फाइंड करते हैं। 4 के जो फैक्टर्स होंगे वो क्या होंगे, 2 मल्टीप्लाई 2। 7 के फैक्टर होंगे 7 इंटू 1, 7 ही होता है पर हम लिख लेते हैं ना। 14 के क्या होंगे, 14 इक्वल्स टू 7 मल्टीप्लाई 2। Now the LCM of the all number is what, 2 times 2 है and 1 times 7 है। So 2 multiply 2 is 4, 4 multiply 7 is what, 28। जो नेक्स्ट वैल्यू होगी वो क्या होगी, 28 मिनट बाद होगी। और स्टार्टिंग कब हुई थी हमारी, स्टार्टिंग एट 6 AM। So the next bell is what, next bell ring together at 6:28 AM। तो 6:28 AM पे जो नेक्स्ट बेल होगी वो तीनों एक साथ रिंग होगी। नाउ सिमिलरली हमारे पास ऐसा ही नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन इज व्हाट, फाइंड द लार्जेस्ट नंबर दैट विल डिवाइड 3, 9, 8 एंड 4, 9, 6 एंड द लास्ट इज 5, 4, 2। ये 3 नंबर है, हमें एक ऐसा लार्जेस्ट नंबर फाइंड आउट करना है जो इन तीनों नंबर को डिवाइड करे, और डिवाइड करने के साथ जो रिमाइंडर बचता है, रिमाइंडर इज व्हाट, 7 हेयर, 11 हेयर एंड 15 हेयर। इट मीन्स कि हमें एक ऐसा नंबर चाहिए जो तीनों को डिवाइड कर दे, और यहाँ से रिमाइंडर 7 हो, यहाँ से 11 हो और यहाँ से 15 हो। सो अगर हम छोटे नंबर को देखो, जैसे सपोज करते हैं हमारे पास एक नंबर है 16 और एक ले लेते हैं 18। सो हमें एक ऐसा नंबर चाहिए जो इन तीनों को एग्जैक्टली डिवाइड करे, और यहाँ से रिमाइंडर बचे हमारा 1 और यहाँ से 3। तो नंबर छोटा सा होने की वजह से हम गेस कर सकते हैं कि अगर हम इसको डिवाइड करें 5 से तो रिमाइंडर 1 आएगा, यहाँ अगर करें तो ये यहाँ पे रिमाइंडर क्या आएगा, 3 आएगा। इट मीन्स कि एक कॉमन नंबर है जो सबको डिवाइड कर रहा है। तो कॉमन नंबर जब भी हमें फाइंड करना होता है, हमें क्या चाहिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इट मीन्स एचसीएफ। तो एचसीएफ अब किसका फाइंड करना है, इन नंबर्स का नहीं, एचसीएफ हमें किसका फाइंड करना है, उस नंबर का जो एग्जैक्टली डिविजिबल होगा। ओके, और डिविजिबल होने के लिए यह जो रिमाइंडर है, रिमाइंडर को हम वहाँ से क्या कर लेंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। सो द नंबर है हमारा
398 यहाँ से माइनस किया 7, सो द नंबर इज व्हाट 391। नाउ द नेक्स्ट इज 436, यहाँ से 11 माइनस करोगे सो विल गेट 625 एंड द थर्ड इज 542 माइनस 15, दिस विल 527। अब हमें इन तीनों नंबर का एसए फाइंड करना है। एसए फाइंड करने के लिए सेम वही करेंगे, प्राइम फैक्टर्स निकाल लेते हैं। सो प्राइम फैक्टर फाइंड आउट करेंगे 391 का। 391 के प्राइम फैक्टर होते हैं 17 एंड 23। नाउ 425 का जो प्राइम फैक्टर होगा क्या होगा 17 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5, और लास्ट है हमारा 527, इसका मल्टीपल है 17 मल्टीप्लाई 31। तो यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं कि 17 जो है हमारा क्या है, कॉमन नंबर है तीनों में। सो एचसीएफ क्या आया 17। सो 17 वो नंबर है जो तीनों नंबर को एग्जैक्टली डिवाइड करेगा, जहाँ से रिमाइंडर क्या बचेगा हमारा 7, 11 एंड 15। ओके, तो ये कुछ एप्लीकेशन है एचसीएफ और एलसीएम के जो कि इसमें यूज होते हैं। ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल जस्ट डू इट को सब्सक्राइब और लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।